अच्छा, आज ना आयत को सुबह से ड्राई कफ़ हो रही थी और वो स्कूल भी नहीं जा सकी किसी वजह से, तो मैंने उसको कोई मेडिसिन वग़ैरह नहीं दी। मैं हमेशा एक काढ़ा तैयार करके उसको देती हूँ। बल्कि सब बच्चों को मैं पिलाती हूँ, जब भी हमारे घर में किसी को सोर थ्रोट या कफ़ हो रही होती है ना, तो मैं ये ज़रूर ट्राई करती हूँ। और ये इतना इफ़ेक्टिव है ना कि मैं नॉर्मली भी महीने में 1-2 दफ़ा बना के ना बच्चों को पिला देती हूँ, स्पेशली इन विंटर्स। क्योंकि विंटर्स में आपको पता है ड्राई कफ़ का और फ्लू का बहुत ज़्यादा इश्यू रहता है। तो ये बेस्ट है कि आप मेडिसिन्स की तरफ ना जाएँ, तो ये एक नेचुरल रेमेडी है जो कि इसके नुकसान भी नहीं है और फ़ायदे ही फ़ायदे। तो इसको कोई भी यूज़ कर सकता है, बच्चे, बूढ़े सब यूज़ कर सकते हैं। तो इसमें मैंने लिया है मुलेठी, 1 टुकड़ा दालचीनी का लिया है, लौंग लिए हैं, अदरक लिया है, मुनक्का लिया है। उसके अलावा मैंने 1 टुकड़ा इलायची का भी डाला है। तो आपने इसको बॉयल करना है। अगर आपने 4 कप पानी लिया है तो इतना बॉयल करें कि 3 कप रह जाए, 2 लिया है तो 1 कप रह जाए। तो अच्छे से आपने इसको पकाना है, हल्की आँच पे इसको छोड़ दें थोड़ी देर पकने के लिए, ताकि ये सारी चीज़ों का जो कि एसेंस है ना वो इसमें आ जाए। उसके बाद आपने इसको हनी डाल के यूज़ कर सकते हो, आप चाहे तो इसमें गुड़ ऐड कर सकते हो। हाँ, आपने इसमें सौंफ ज़रूर ऐड करनी है। मैं जो ना सौंफ नहीं थी मेरे पास, तो वो मेरे से मिस हो गई। तो आपने इसको ज़रूर यूज़ करना है और मुझे बताना है कि वाक़ई में इफ़ेक्टिव है या नहीं। मेरा तो ये ट्राइड एंड टेस्टेड है और ये इतना इफ़ेक्टिव है ना कि हम लोग अल्हम्दुलिल्लाह मेडिसिन से बचे रहते हैं। तो आप लोग भी इस काढ़े को ज़रूर ट्राई करें और मेडिसिन को जितना हो सकता है उतना अवॉइड करें। एंड स्टे ब्लेस्ड, हेल्दी रहें, खुश रहें।